क्या आप इस आवाज को पहचानते हैं? जी हाँ, बिल्कुल पहचानते हैं। आइए इस रहस्य को सुलझाएं कि ट्रेन में ये रिदमिक आवाज कहाँ से आती है। जब ट्रेन पटरी पर चलती है तो ये आवाज इन कारणों से आती है। रेल की पटरी पर स्टील के पहियों की खटपट एक स्थिर हथौड़े जैसी धड़कन पैदा करती है। पहियों के किनारे जो उठे होते हैं वो मोड़ पर पटरियों से रगड़ खाते हैं, जिससे कि तेज घिसने की आवाज आती है। रेल की पटरियों के बीच में थोड़े से गैप के कारण पहिए उनके ऊपर से गुजरने पर खटखट की आवाज करते हैं। ट्रेन के शॉकर, सस्पेंशन और ब्रेक भी खटखट में योगदान देते हैं।